एक रात पहाड़ों के एक गांव में चांद अचानक आसमान से गायब हो गया। हर तरफ अंधेरा छा गया और लोग खौफजदा हो गए। मगर एक सफेद बली लोना जानती थी कुछ गलत है। वो छतों से छलांगे लगाती एक पुरस्रार जंगल में पहुंची, जहां साए जैसे कव्वे एक काला जादुई क्रिस्टल की हिफाजत कर रहे थे। लोना ने बहादुरी से उनका सामना किया और अपने पंजे से वो क्रिस्टल तोड़ दिया। अचानक चांदनी वापस आसमान पर फैल गई। लोग हैरान थे, मगर किसी को मालूम न था कि उनकी रातें किसने रोशन की। बस एक छत पर लोना खामोशी से आसमान को देख रही थी, उदास क्योंकि कोई सब्सक्राइब नहीं कर रहा था। तो जल्दी करें, वीडियो को लाइक करें और